Good evening, distinguished guest. Actually, I'm honored to be on this panel. I was listening to most of the people and we were discussing basically what is the problem, most of the problem with the police force. That is one side of the story. What, sir, you are doing, transparency in the system, I think that is the need of the hour. The more transparent system you make, the less human error will be there. And when less human error is there, the things will automatically improve. This is one part which our team is also already working with you. The second thing which I want to repeat, or it's again a repetition of what the earlier speakers were saying, ki logo mein bharosa, trust level and awareness bahut kam hai. Police ke bare mein raho ya even how to file a basic complaint. What is a complete complaint in the sense whether I just go to the police station? Honestly, in last 35 years or 40 years, I have not gone to the police station so far, except one time when there was a problem with my scooter. Oh, scooter chori ho gaye the, to us time pe ek hi bar gaya tha. But we really don't know how it has to be done, how the complaint has to be lodged, whether it is a complete complaint or not, what are the next steps to be taken. So what I feel, as we are developing one system using all the latest technologies, you need a lot of volunteers to come and help you with this, because you need to install all these things in different communities and areas where volunteers will come and also help you in sending the information if somebody is not able to do it. Now, for you to attract a lot of volunteers, I am right now not sure, because people have a lot of doubts in the mind, what will happen to me when my names get exposed, when they know that I am the volunteer and all that. So what I feel is, like, now if you take the curriculum of our UG course in BTech, they have introduced recently two courses, which is, one is gender sensitization, basically how you have to interact with fellow girl student, what are the do's and don'ts. There is one module which they have created recently. Similarly, environment studies, which is also going to be a very, very important thing in the world, because of environment there are going to be so many problems. They have also introduced one module on environmental studies. Similarly, what I feel is there also has to be one module on all these topics which I was telling you about, like what are the rights of a common person when he goes particularly to a police station, or how a FIR is lodged, when the FIR is complete. It may be a module of 4-5 hours or 10 hours which can be incorporated in the curriculum itself, whether it is a UG curriculum of engineering or a PG of degree or UG of degree also, because at that age, students are quite mature to understand, and that will also motivate them. Maybe if you complete that certification, you give them a star, as you rightly said, you give them some motivation, so they can be your future volunteers, which can be parallel to what you are doing, because anyhow, this is going to take some time to develop. And once you start implementing all these things, you require volunteers. So if you start implementing this a module, I think that will help you a long way. That is what I feel, because trust level is, it's really very poor, and awareness is also not there. देखिए, आपने बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है और आपके बहुत रिच एक्सपीरियंस से वो इमर्ज हो रहा है. तो मैं आपसे पूर्णतया सहमत हूँ, लेकिन हमारा परोसने का जो मेथोडोलॉजी है वो थोड़ा सा डिफरेंट है. मेरा कहना ये है कि आप अवेयरनेस बढ़ाने के चक्कर में मत रहिए. हालांकि हम आपसे 200% एग्री हैं कि ये जो भी चीज़ है ये करिकुलम में आ जाए, नॉर्मल कोर्स में लोगों को मालूम पड़ जाए. बट व्हाट आई फील कि इस अवेयरनेस के साथ साथ जो है, जब हम उसको चार तरीके की रेवेन्यू स्ट्रीम देंगे और जब हम उसको शुरू से ही इंटीग्रेट कर लेंगे, तो बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसमें जो अवेयरनेस कम इंटीग्रेशन का जो फंडा है वो वॉलंटरी ऐप खुद ही अपने आप में है. इट इज ए सच ए पावरफुल ऐप. इसके चार हिस्से हैं, मैं उसको थोड़ा सा आपको बारीकी से समझाता हूँ. और वो चार हिस्से इतने पावरफुल हैं कि हर किसी को अपने आप मालूम पड़ जाएगा और उसको सिस्टम जो है ना उनको जोड़ेगा भी. बेसिकली जो वॉलंटियर ऐप है, ये चार इसमें हिस्से हैं. पहला हिस्सा है सिक्योरिटी, दूसरा हिस्सा है आपकी जनरल नीड,
तीसरा है आपकी निस्ट नीड। निस्ट नीड का मतलब है आप जो भी व्यवसाय कर रहे हैं उससे संबंधित आपकी आवश्यकताएं, और चौथा है इंफॉर्मेशन नीड। तो ये चार नीड को जो है सीधे सीधे एड्रेस कर रहा है। ये आपके जीवन का अभिन्न हिस्सा बन जाएगा। इस ऐप के बिना आपको जो है ना आपका कोई काम ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये आपको हर चीज में मदद कर रहा है। अब हम सबसे पहले उसकी सिक्योरिटी वाले उसको समझाते हैं कि उसका जो सिक्योरिटी टैब होगा वो क्या कमाल करेगा। तो सिक्योरिटी टैब जो है इसको खुद को तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला है जिसके माध्यम से आप जो है अपनी FIR करा सकते हैं, अपनी कंप्लेंट लॉन्च करा सकते हैं। कैसे कराएंगे वो हम थोड़ी देर से बताते हैं। और ये जिसके पास ऐप नहीं है, जिसके पास मोबाइल नहीं है, जिसको टेक्नोलॉजी नहीं मालूम है, उसकी भी मदद करने का इसमें प्रावधान है। वो कैसे करेंगे वो भी हम थोड़े से बाद में बताते हैं, पहले जनरल इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं। तो इसका जो सिक्योरिटी टैब है इसके खुद तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट है कि कैसे आप जो है सीधे बिना थाने जाए FIR करा सकें या आप कंप्लेंट करा सकें। FIR होती है कॉग्निजिबल ऑफेंस में। ये ऐप जो है कुछ वॉलंटियर्स को और लीगल ग्रुप को इन्वॉल्व करके आपको वो भी करके देगी जो पुलिस के ना तो दायित्व है, ना पुलिस कर सकती है, ना पुलिस करने की क्षमता रखती है। दैट इज द नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस। तो ये सिस्टम जो है इट विल बी पावरिंग द वॉलंटियर्स फॉर इन्वेस्टिगेशन ऑफ द नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस एंड इट विल इन्वॉल्व लॉयर्स। तो लॉयर को इन्वॉल्व करके इसको प्राइवेट कंप्लेंट के बतौर सेक्शन 200 से 204 जो है CRPC की धाराएं हैं, जिसमें कि कोर्ट में प्राइवेट कंप्लेंट को एंटरटेन करने का जो है ना प्रोविजंस हैं। तो ये सिस्टम जो है मेकिंग यूज ऑफ इस ओन नेटवर्क एंड हायरार्की, आपको केवल संज्ञेय अपराधों में FIR दर्ज कराने में वो भी बिना थाने जाए मदद करेगा, और आपको नॉन कॉग्निजिबल केसेस में भी मदद करेगा। नॉन कॉग्निजेबल केसेस में वी कैन कीप सम टोकन फीस ऑल्सो सो दैट वी कैन हैव वन एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम टू द लॉयर्स दोज हु आर वर्किंग और टू द वॉलंटियर्स ऑल्सो। क्योंकि यदि जो मुफ्त सेवा है राष्ट्रीय देशभक्त की सेवा के बतौर यदि हम किसी चीज़ को कॉन्सेप्ट को रखेंगे तो वो ज़्यादा समय तक नहीं चलेगा। उसको यदि हम रेवेन्यू स्ट्रीम से बांध देंगे तो वो इतने दौड़ के चलेगा कि उसको जो है ना कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। तो ये हो गया पहला उसका सिक्योरिटी टैप का पार्ट वन, FIR और कंप्लेंट विदाउट गोइंग टू थाना। और ये FIR वो FIR नहीं है जो अभी पुलिस वाले कहते हैं, आपने जहां भी लिखा है कि ऑनलाइन FIR की जाती है वो सब झूठ बोल रहे हैं। FIR के तीन हिस्से होते हैं। एक होता है FIR का कंटेंट, दूसरा हिस्सा होता है कंप्लेनेंट के सिग्नेचर, और तीसरा हिस्सा होता है कि थानेदार के सिग्नेचर। अभी कोई भी सिस्टम ये तीनों काम एक साथ नहीं कर रहा है, लेकिन जो सिस्टम हमने बनाया है उस सिस्टम में ये तीनों काम सिस्टम के अंदर हो रहे हैं। इवन 3,500 करोड़ रुपए खर्च करने के बावजूद भी CCTNS के अंदर FIR नहीं बनती है। हम जो है ना सिस्टम में टाइप करते हैं और उसका प्रिंटआउट निकालते हैं, कंप्लेंट उसमें सिग्नेचर करता है, थानेदार सिग्नेचर करता है, तब वो FIR बनता है। और ये FIR उससे भी ज़्यादा है। कई तरीके से ऐप के माध्यम से, पोर्टल के माध्यम से, कैश के माध्यम से, वॉलंटियर्स के माध्यम से, इवन IoT डिवाइसेस के माध्यम से हम जो है आपके पास पहुंच के बिना पुलिस के और बिना थाने जाए आपकी FIR वहीं मौके पर दर्ज होगी, और बैकएंड इंटेलिजेंस एनिमेटेड फिगर वर्चुअल जो है ना पुलिस स्टेशन काइंड ऑफ एनवायरमेंट वुड बी क्रिएटेड इन दैट ऐप, एंड ऐप वुड बी हैविंग ऑल इंटेलिजेंस टू कैप्चर ऑल एट्रीब्यूट्स ऑफ क्राइम। तो वो ना केवल जो है पूरी FIR की जानकारी लेगा आपसे, आपको कोई जानकारी रखने की जरूरत नहीं है। नितिन जी मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि आपको कोई ज्ञान बढ़ाने की जरूरत नहीं है। बिना ज्ञान के बैकएंड इंजन आपसे वो सब जानकारियाँ खींच लेगा जो कि FIR के कॉन्टेंट के लिए जरूरी है, और उसमें वो सेक्शन और वो सेक्शन किस एक्ट का है, आर्म्स एक्ट का है, NDPS एक्ट का है, डोरी एक्ट का है, क्या है, वो सब को खींच के वो सेक्शन भी लगा देगा। इसके बाद उसका जो नेक्स्ट इंजन है, एक मॉड्यूल आपके यहीं पर डेवलप हो रहा है, दैट इज कॉल्ड सिग्नेचर मॉड्यूल। वो सिग्नेचर मॉड्यूल जो है ना चार तरीके के सिग्नेचर की व्यवस्था कर रहा है। पहला सिग्नेचर जो है हमने फोटो को फोटो सिग्नेचर नाम दिया है। इट मीन्स
आप जो है ना फोटो अपलोड नहीं कर सकते हैं, सिस्टम फोटो खींच रहा है और आपकी फोटो खींच रहा है, और डेट एंड टाइम और लोकेशन को हैश वाली के साथ प्रोटेक्ट कर दे रहा है, तो दैट विल बिकम योर फोटो सिग्नेचर एंड दिस विल आल्सो बी प्रोटेक्टेड थ्रू द ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी. तो नो मैनिपुलेशन इज पॉसिबल. तो जो टेक्नोलॉजी मैनिपुलेशन के लिए अवेलेबल भी है, चाहे वो डीप फेक हो या कोई दूसरी हो, वो टेक्नोलॉजी एग्जिस्टेंस होने के बावजूद भी द टेक्नोलॉजी विल बी हैविंग नो स्कोप टू डू एनी मैनिपुलेशन, नंबर वन. देन जो दूसरा सिग्नेचर है ऑप्टिकल सिग्नेचर, तो आप अपने मोबाइल के ही स्क्रीन पे सिग्नेचर करेंगे, वो सिस्टम कैप्चर कर देगा एंड दैट विल बिकम योर ऑप्टिकल सिग्नेचर, जिसको आप सिग्नेचर कहते हैं वो सिग्नेचर बन जाएगा, और वो सिग्नेचर भी डेट टाइम एंड लोकेशन स्टैम्प के साथ जो है इनक्रिप्ट हो जाएगा, हैश वैल्यू से प्रोटेक्ट हो जाएगा. फिर आपको वो तीसरा सिग्नेचर देता है जो कि आधार ओटीपी बेस्ड सिग्नेचर, जिसमें हमारे एक मित्र ने कहा कि साहब वो तो आधार तो आपसे कुछ डाटाबेस शेयर नहीं करेगा. तो मैंने कहा हम कोई डाटाबेस किसी आधार से नहीं मांग रहे हैं, हम तो उसकी जो है जो नॉर्मल सेवा वो दूसरों को बेच रहा है, हम पहले कहेंगे हमको फ्री में दे दो, नहीं तो जो हमसे भी फीस ले लो, यदि हमसे फीस लोगे तो जो भी रेवेन्यू हमारे पास आएगा उससे वो कट जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है. एंड देन आधार का ही एक और जो है एक दूसरी सेवा है, दैट इज वर्चुअल आईडी बेस्ड सिग्नेचर, तो जिसमें कि आपको आधार नंबर का यूज नहीं होता, वर्चुअल आईडी का यूज होता है. तो ये चार प्रोविजन उसमें होंगे, और ये चार प्रोविजन में दो लास्ट वाले जो प्रोविजन है वो मैंडेटरी नहीं होंगे, क्योंकि हमें ऐसे लोगों को भी कैटर फॉर करना है जिनके पास आधार नंबर ना हो, या उनका आधार नंबर उनके मोबाइल से लिंक ना हो, या वो विदेशी नागरिक हो. अपराध तो विदेशी नागरिकों के साथ भी हो सकता है, उनके पास तो आधार नंबर नहीं होगा, इसलिए वो फर्स्ट टू सिग्नेचर सबके लिए मैंडेटरी होंगे, लास्ट टू सिग्नेचर विल बी ऑप्शनल टू एड ऑथेंटिसिटी. वैसे देखा जाए तो उन लास्ट के दो सिग्नेचर को हम चाहें तो ऑल टुगेदर हटा सकते हैं, बिकॉज इट इज नॉट रिक्वायर्ड, ना तो लीगल रिक्वायरमेंट है ना आवश्यकता है. यदि बाद में सब लोगों का ये सलाह हुआ तो हम वो दो सिग्नेचर को निकाल भी देंगे, देन वी विल मेक ओनली टू सिग्नेचर, फोटो सिग्नेचर एंड ऑप्टिकल सिग्नेचर. देन जो है ये डायरेक्टर एनसीआरबी को हमने एक प्रेजेंटेशन दिया था, एक बड़ी मीटिंग हुई थी, तो उन्होंने हमको उल्टा रिक्वेस्ट किया है कि हम जो है अपने ऐप के माध्यम से FIR को CCTNS में डालें. नाउ ए फॉर्मल रिक्वेस्ट इज पेंडिंग विद अस, जिसमें हम वी आर ऑलरेडी रेडी विद दैट. वो ये कह रहे हैं कि आप सिटीजन पोर्टल के ब्रिज का यूज करके आप CCTNS में घुस जाइए और आप जो है ना थानेदार के डेस्कटॉप पे अवतरित हो जाइए. तो हमारे FIR का कंटेंट और सिग्नेचर के साथ वो जो है सिटीजन पोर्टल के ब्रिज को नेगोशिएट करते हुए CCTNS में इंटर कर जाएगा और वो थाना प्रभारी के डेस्कटॉप पे इमर्ज हो जाएगा कि देखिए साहब ये जो है ना FIR का कंटेंट है, उसमें ये सेक्शन बन रहे हैं और ये जो है ना संबंधित के सिग्नेचर हैं, अब आप इसमें आप अपने सिग्नेचर कर दो तो ये FIR बन जाएगा. तो हमारे एक मित्र ने कहा कि साहब भाई उसमें 154 में तो लिखा हुआ है कि पुलिस वाले का जो है ना थानेदार का सेटिस्फेक्शन होगा तभी वो सिग्नेचर करेगा. तो हमने कहा हम उसको वो भी प्रोविजन दे देते हैं. तो यदि आपके पास कोई ऐसे आधार या रीजन्स हैं जिसके कारण आपको लगता है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं हुआ है तो आप Whatever you have described is absolutely correct. I mean, the technology is going to take care of almost 90, 95, 99% of the work. But the last mile still will be a person. नहीं नहीं अभी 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 नितिन जी मुझे थोड़ा सा और एक्सप्लेन करने दीजिए, आप कन्विंस हो जाएंगे. तो जो है ये थानेदार को हमने प्रोविजन दिया है कि यदि उसके पास कोई कारण है रिफ्यूज करने का तो ही कैन राइट 1, 2, 3, 4 जो भी उसको लिखना है और उस पर अपने सिग्नेचर करें. अब कानून ने तो बहुत अच्छा कानून बनाया है, कानून में उसी में जिस 154 के तहत हम FIR लिखते हैं, आपकी FIR जो लिखी जाती है वो सेक्शन 154 और CRPC के तहत लिखी जाती है, और उसी सेक्शन का एक सब सेक्शन है 154(3), वो कहता है कि यदि थानेदार आपकी FIR ना लिखे तो आप SP के पास चले जाइए, आप उसको पोस्ट से भी भेज दीजिए और वो जो है ना उसको मान करेगा तो तत्काल जो है ना वो FIR कर दिया जाएगा. देन SP को पावर दिया गया है कि ही कैन इन्वेस्टिगेट हिमसेल्फ और वो किसी को इंक्वायरी दे सकता है, किसी को इन्वेस्टिगेशन दे सकता है. वो जिस किसी को भी इन्वेस्टिगेशन देगा, वो जरूरी नहीं कि उस थाने का हो, वो ही विल हैव ऑल द पावर ऑफ स्टेशन हाउस ऑफिसर फॉर दैट केस. तो हमने एक किसी भी हवलदार राम सिंह को वो केस मार कर दिया,
तो हवलदार राम सिंह उस पर्टिकुलर केस के लिए उनके पास लीगली सभी थानेदार के अधिकार आ जाएंगे एसएचओ के, उस केस के लिए उनको जाके एसएचओ जो है ना मनोहर सिंह को बताने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। तो दिस इज अ लीगल पार्ट। अब जो है तो सिस्टम क्या कर रहा है कि फरियादी ने तो एक बार कह दी, इसके बाद फरियादी को तंग नहीं करता है, वो खुद ही जो है एसपी के पास पहुंच जा रहा है, क्योंकि सभी के पास डेस्कटॉप है, सभी के पास सीसीटीएनएस में, तो अभी वो थानेदार के जो है ना कंसोल से उठा और जाके वो इंटर कर गया एसपी की कंसोल में, और उसने कहा हे हमारे पास ये एफआईआर है जिसमें इन सेक्शन का ऑफेंस बन रहा है, ये उसके सिग्नेचर है, आपके थानेदार साहब कह रहे हैं कि साहब इन कारणों से हम तो एफआईआर दर्ज नहीं करेंगे, तो आपका 154(3) में आपके ऊपर कानूनी जिम्मेवारी सौंपी गई है, कृपया आप अपनी कानूनी जिम्मेवारी का निर्वहन करें। अब फिर हमने सोचा कि एसपी के ऊपर भी कोई दबाव हो सकते हैं, तो हमने कहा भाई एसपी साहब आपको भी हम मौका देना चाहते हैं, आप भी लिख दो रीजन कि हम इन कारणों से इसे कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं मानते हैं। जैसे ही एसपी अपने कारण लिखता है और सिग्नेचर करता है, सिस्टम पूरे लवादे को उठा के फिर से जो है ना जाके फरियादी के पास जाता है, कंप्लेनेंट के पास जाता है, वो कहता है कि भाई आपने मुझे जो कुछ बताया है उससे ये अपराध बनता है। एसएचओ का कहना ये है, एसपी का कहना ये है, आप ये बताइए क्या आप इस केस को आगे परसू करना चाहते हो या आप ड्रॉप करना चाहते हो, लेकिन हम आपको आगाह करना चाहते हैं कि यदि आप इसे ड्रॉप करना चाहोगे तो हम ये मानेंगे कि आपने जो हमको पहले शिकायत की थी वो आपने हमारे अधिकारों का किसी दूसरे को परेशान करने के लिए आपने उपयोग किया है, और ये जो है इसी सीआरपीसी का सेक्शन जो है 182 है, नहीं नहीं आईपीसी का सेक्शन है 182 जिसमें ये ऑफेंस है, तो वो 182(211) में कहेगा कि यदि आप विड्रॉ करते हैं इस स्टेज पे तो हम ये मानेंगे कि आपने हमारी अथॉरिटी का दुरुपयोग किया है और हम आपको 182(211) के तहत प्रोसिक्यूट करेंगे। तुमने जैसे ही यू डोंट वांट टू कंटिन्यू और यू वांट टू ड्रॉप, जैसे ही ड्रॉप करोगे वो पूरे लवादे को ले जाके एक इस्तगासे के रूप में कोर्ट में पेश कर देगा, क्योंकि हम जो है फरियादी को झूठी रिपोर्ट देने का भी जो है ब्रह्मास्त्र नहीं देना चाहते हैं। जहां हम सर्टेनिटी ऑफ रिपोर्टिंग एंड कॉग्निजेंस कर रहे हैं, सर्टेनिटी एंड ऑफ द कॉग्निजेंस ऑफ रिपोर्टिंग विद द फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी, झूठा बोलोगे तो जेल जाओगे ना। अब वो कहता है कि नहीं नहीं मैंने तो सही बोल रहा था, तो जैसे ही वो कहेगा यस आई वांट टू परस्यू, एक एफिडेविट क्रिएट हो जाएगा और उससे कहेगा कि साहब इसमें डिजिटल सिग्नेचर करो, जैसे ही वो अपना डिजिटल सिग्नेचर करेगा वो उस पूरे लवादे को लेके जो है ना कोर्ट के पास चला जाएगा। इस सिस्टम के पास सभी दरवाजे इसको मालूम है, तो उसको बिना किसी के पास जाए वो अंदर ही अंदर उस कोर्ट के पास पहुंच जाएगा और कोर्ट से कहेगा कि देखिए भाई सीआरपीसी की धारा 156(3) में, सेक्शन 156(3) में, रेड विथ सेक्शन 190 सीआरपीसी, आपको ये जिम्मेवारी दी गई है कि यदि पुलिस रिपोर्ट ना लिखे तो आप इसके इस धारा के तहत उनको निर्देश दें और हमारी एफआईआर लिखाएं। तो भाई साहब अब आपका दायित्व है, आप अपना इस कर्तव्य का जो कि कानून ने आपके ऊपर दिया है इसका पालन करिए। अब वो अज्यूम करिए कि कोर्ट भी कहता है कि नहीं नहीं साहब हमें इन कारणों से हम नहीं मानते हैं, तो उसमें हाई कोर्ट का दरवाजा भी है। मतलब ये सिस्टम जब इतनी जो है ना आपको सपोर्ट करेगा तो किसी भी पद पे बैठा हुआ व्यक्ति अपने डिस्क्रिशन को गलत ढंग से यूज नहीं कर पाएगा।